आपने नोटिस किया है कि कभी कभी जब आप चलते हैं, बैठते हैं या उठते हैं, आपकी जॉइंट्स और बोन्स से कट कट की आवाज़ आने लगती है। कभी कभी ये आवाज़ सिर्फ हल्की लगती है, लेकिन अगर लगातार हो रही है तो ये आपके बोन्स और जॉइंट्स की हेल्थ के लिए वार्निंग हो सकती है। नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर रचिता गुप्ता। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल माय उपचार में। आज हम जानेंगे वो 5 चीज़ें जिन्हें तुरंत खाना चाहिए ताकि हड्डियों की मजबूती बनी रहे और जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी इम्प्रूव हो। क्योंकि हड्डियों की हेल्थ सिर्फ उम्र बढ़ने के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होती, बल्कि डाइट, लाइफस्टाइल और फिजिकल एक्टिविटी भी इसमें बड़ा रोल निभाती है। अगर हड्डियों की ज़रूरत के न्यूट्रिएंट्स सही मात्रा में नहीं मिलते तो बोन्स वीक होने लगती हैं, जॉइंट्स में स्टिफनेस और पेन बढ़ता है और कट कट की आवाज़ सुनाई देने लगती है। और इन सब की पहली चीज़ है दूध और दूध से बने उत्पाद। मिल्क, चीज़ और कर्ड कैल्शियम और विटामिन डी से भरपूर होते हैं। कैल्शियम हड्डियों को स्ट्रॉन्ग बनाता है और विटामिन डी कैल्शियम एब्जॉर्प्शन में मदद करता है। रोजाना 1 से 2 ग्लास दूध या कर्ड खाने से आपकी बोन्स की डेंसिटी इम्प्रूव होती है और जॉइंट्स में फ्लेक्सिबिलिटी आती है। वही दूसरी चीज़ है हरी पत्तेदार सब्जियां, स्पिनच, मेथी, ब्रोकली जैसे ग्रीन्स कैल्शियम, मैग्नीशियम और विटामिन के से रिच होते हैं। ये न्यूट्रिएंट्स आपकी हड्डियों को मजबूती देने और जॉइंट्स की मोबिलिटी बेहतर करने में मदद करते हैं। साथ ही तीसरी चीज़ है नट्स और सीड्स। आलमंड्स, वॉलनट्स, फ्लैक्स सीड्स और पंपकिन सीड्स में ओमेगा 3 फैटी एसिड्स और मैग्नीशियम पाए जाते हैं। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज रखते हैं और आपके जॉइंट्स में दर्द और स्टिफनेस को कम करने में मदद करते हैं। वही चौथी चीज़ है फिश और एग्स। सैल्मन, मैकरल, सार्डीन जैसे फिश में विटामिन डी और ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते हैं। एग्स भी विटामिन डी का अच्छा सोर्स है। ये दोनों ही आपकी हड्डियों के स्ट्रेंथ और जॉइंट्स की लुब्रिकेशन में मदद करते हैं। और आखिरी चीज़ है लेग्यूम्स और पल्सेस। इसमें है राजमा, चना, मूंग दाल जैसी चीज़ें जिनमें प्रोटीन और मिनरल्स होते हैं जो कार्टिलेज और कनेक्टिव टिश्यूज़ को रिपेयर करने में आपकी मदद करते हैं। ये जॉइंट्स को फ्लेक्सिबल और स्ट्रॉन्ग बनाए रखते हैं। अब आप सोच रहे हैं कि आपने तो डाइट भी ठीक रखी, लेकिन जॉइंट्स पेन, स्टिफनेस और कट कट की आवाज़ बनी ही रहती है, तो क्या करें? इसके लिए आप माय उपचार का सर्व सुखम पेन रिलीफ ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऑयल खास तौर से जॉइंट, नी, नेक, बैक, शोल्डर और मसल पेन के लिए बनाया गया है। इसके इंग्रेडिएंट्स रासनास्पतक जॉइंट फ्लेक्सिबिलिटी और मोबिलिटी बढ़ाते हैं। दशमूल एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट और एनाल्जेसिक प्रॉपर्टीज के साथ जॉइंट पेन कम करता है। और मेथी जॉइंट्स में इन्फ्लेमेशन और दर्द को कम करता है। यह ऑयल पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए इक्वली इफेक्टिव है और इसका इस्तेमाल करना भी बहुत आसान है। बस आपको 5 से 10 ml ऑयल को प्रभावित एरिया पर जेंटली मसाज करनी है, वो भी दिन में 2 बार। रेगुलर यूज से आपको जॉइंट्स की स्टिफनेस और कट की आवाज़ में राहत मिलती है और हड्डियां मजबूत रहती हैं। तो अगर आप या आपके किसी अपने को हड्डियों की कमजोरी, जॉइंट्स पेन या कट की आवाज़ की समस्या है तो सही डाइट और सर्व सुखम पेन रिलीफ ऑयल को अपने डेली रूटीन में शामिल करें। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे ही हेल्थ अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन दबाइए।